सुप्रभात, मैं यश्वी दत्तादर्शी स्कूल के कक्षा पांचवीं वर्ग की विद्यार्थी हूँ। आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं होली त्योहार के ऊपर एक प्यारा सा कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। मेरे कविता का शीर्षक होली आई है। आशा है कि मेरा कविता पाठ आप सभी को पसंद आएगा। होली आई, रंगों के संग खुशियां लाई। ग्रीष्म ऋतु है आने वाली, शीत ऋतु की हुई विदाई। होली आई, रंगों के संग खुशियां लाई। धूम मचाएंगे होली में सारे बच्चे मिलजुल कर। धूम मचाएंगे होली में सारे बच्चे मिलजुल कर। जश्न मनाएंगे होली का एक दूजे को रंग मलकर। आधी रात एक साथ है, सबने आज होली का जलाई। होली आई, रंगों के संग खुशियां लाई। मारेंगे रंगों की बौछारी, भरकर हम पिचकारी से। इस बार न खाली छोड़ेंगे, बैठे हैं हम पूरी तैयारी से। खेल के होली साथ में हम फिर, खाएंगे भरपेट खूब मिठाई। खेल के होली साथ में हम फिर, खाएंगे भरपेट खूब मिठाई। होली आई, रंगों के संग खुशियां लाई। बैर भुलाकर सारे हम सबको अपने गले लगाएंगे। बुरी आदतों को इस होली में खुद से दूर भगाएंगे। बैर भुलाकर सारे हम सबको अपने गले लगाएंगे। बुरी आदतों को इस होली में खुद से दूर भगाएंगे। ठंडी में हम ठिठुर रहे थे, इसने है आकर जान बचाई। ठंडी में हम ठिठुर रहे थे, इसने है आकर जान बचाई। होली आई, रंगों के संग खुशियां लाई। ग्रीष्म ऋतु है आने वाली, शीत ऋतु की हुई विदाई। होली आई, रंगों के संग खुशियां लाई। यह कविता होली त्योहार के मूल्यों को दर्शाती है। होली हम सबका बेहद पसंदीदा त्योहार है। इस त्योहार में हम सब मिलजुल कर एक दूसरों को रंग लगाते हैं। यह त्योहार हमारे मन में खुशियां भर देती है। सब अपने मन के बैरों को भुलाकर एक दूसरों को गले लगाते हैं। यह त्योहार बुराई पर विजय का प्रतीक है। इस कविता में इन मूल्यों को सारे अच्छे से समझाया गया है। यह कविता भाईचारा का भी संदेश देता है, इसलिए मैंने आज यह कविता आज की कविता पाठ के लिए चुनी है। धन्यवाद।